रहमानुर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कैंडिडेट्स। उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। कैंडिडेट जो है वो आज एक न्यू अपडेट के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम जितनी भी डेली बेसिस पर गवर्नमेंट या प्राइवेट लेवल पर जॉब्स अनाउंस हो रही हैं या जितनी भी डेली बेसिस पर अपडेट्स हैं आप लोगों तक पहुँचा रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी जो अपडेट है आप लोगों से मिस ना हो। इस तरह है जी कि FIA का आप लोगों को जिस तरह के पता है कि रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया गया है, जिसमें सब इंस्पेक्टर और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के इंटरव्यू भी चल रहे हैं। तो जिन लोगों ने स्किल टेस्ट जिन लोगों का रिक्वायर्ड था, जिसमें लो डिवीज़न क्लर्क की सीट है, तो उनके लिए ख़बर है कि उनके टाइपिंग टेस्ट के लिए जो है रोल नंबर स्लिप्स जो हैं वो अपलोड कर दी गई हैं। तो ये VUE टेस्ट में जाकर जो है वो आप लोगों ने datesheet.vu.education.pk से जाकर इस लिंक से डेटशीट, मैं लिंक दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, datesheet.vu.edu.pk से वेबसाइट से जाकर जो है वो आपने अपनी लो डिवीज़न क्लर्क की जो है वो रोल नंबर स्लिप आपने डाउनलोड कर लेनी है। रिक्वायर क्या है, आपका CNIC रिक्वायर्ड है, CNIC नंबर और कैंडिडेट का मोबाइल नंबर जो है वो रिक्वायर्ड है। ये आप लोग जब इंटर करोगे तो सामने आप लोगों की रोल नंबर स्लिप जो है वो आ जाएगी। जिस जगह पर आपका जो है वो टेस्ट होगा या जो भी टाइम होगा वो आप लोग देख सकोगे। उसके बाद नीचे जो है ये उनका जो सॉफ्टवेयर है उसका डेमो जो है वो उन्होंने दिया हुआ है। यहाँ पर जो है आप लोग अपनी जो टाइपिंग स्पीड है उसे टेस्ट कर सकते हैं। और मेरा आप लोगों को मशवरा है कि इस को ये जो डेमो दिया गया है यहाँ पर बार बार प्रैक्टिस करें। हो सकता है कि वही पैरा आप लोगों के सामने आ जाए जो लोग यहाँ पर आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे। तो आपने एक बात माइंड में रखनी है कि टाइपिंग टेस्ट देते वक्त आपने पज़ल नहीं होना और तकरीबन 1-2 दिन पहले आपने टाइपिंग करनी छोड़ देनी है। जब आपने टाइपिंग टेस्ट देने के लिए जाना है, जब आपकी डेट अनाउंस हो जाए, तो वहाँ पर जाकर जो है वो होता क्या है कि जैसे ही टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होता है बंदे के हाथ कांपना शुरू हो जाते हैं। प्रेशर होता है, एक ज़ाहिर सी बात है कि पहले कुछ लोगों के लिए ये फ़र्स्ट टाइम होगा। तो आपने कोशिश रखनी है कि ये जो 4 से 5 मिनट हैं यही आपका फ्यूचर डिसाइड करने वाले होते हैं। तो अच्छे तरीके से आप लोगों ने परफॉर्म करना है।